हेलो गाइस, मेड नॉलेज में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर विशाल केसरवानी। आज हम बात करेंगे सिर्फ आस्थाकाइन डीएक्स के बारे में। छोटे बच्चों में सूखी खांसी और सर्दी की समस्या होने पर दिया जाता है। इसको कब दे सकते हैं? जब बच्चों को सूखी खांसी और सर्दी, गला खराब की समस्या, तब आप इसको दे सकते हैं। इसकी डोज की बात करें, 2 से 5 साल तक के बच्चों में 2 से 5 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। 6 साल से 12 साल तक के बच्चों में 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। बाकी डोज आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। डोज हमेशा मेजरिंग कैप से ही दें। ध्यान रहे, खांसी ज़्यादा हो, बुखार हो, सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें। जुड़े रहें मेड नॉलेज के साथ।